माई डियर सिस्टर एंड ब्रदर ऑफ पलाकार्ड एंड आवर एंटरप्रेनोर्स आज मैं बहुत दंग रह गया आप लोगों का मौजूदगी देख के इतना इंटरेस्ट मैं पहली बार देख रहा हूं आप लोग इतना इंटरेस्ट लेके आए और आप लोगों को देख के मुझे लगता है जो नारी शक्ति है महिला शक्ति है वो सबसे ऊपर है निங்களே எல்லாரే గట్టిట సార్ని వళరేదిగా తాల్ప్రి దోనో మీరు ఎందా భరయగా ఇత్రయం స్త్రీ శక్తి ఇవడ కూడువనైట కారణమయ్యదిని వళరే అల్భుతం తోననన నారుననన అప సార్ నాకు మంచి ర కయ్యోడి కొడకజ్ આજ મે માફી ચાહુંગા కి મે మલેలి મે બોલી પાతా లేకిన్ મે वादा करता हूं नेक्स्ट बार मैं अपना भाषण मलयाली में देने का कोशिश करूँगा सार ने दिए मलयाल स्पीच तो मलयालती पर एक चीज मैं बताना चाहूंगा लैंग्वेज हमारे लिए मायने नहीं रखता है दिल का रिश्ता जो होता है वो मायने रखता है कि हम आज पलाकाड में आए हैं आप लोगों के साथ जुड़ने के लिए आप लोगों को आगे बढ़ाने के लिए सार പറയുന്നത് നമ്മൾക്ക് മനസ്സിന്റെ ഒരു ഭാഷ ഉണ്ടല്ലോ മനസ്ിലാക്കാൻ കഴിയുന്ന ഒരു ഭാഷ അതിനെ മലയാളോ മറ്റു ലാംഗ്വേജോ ഒന്നും വേണ്ട ആവശ്യമില്ല അപ്പോൾ അതുകൊണ്ട് നമുക്ക് മുന്നോട്ട് സഞ്ചരിക്കാ ഞാൻ നന്ദിപാട് आप लोगों को जितना भी तो कम है मेरे लिए क्योंकि मैं हमेशा कोशिश किया हूं कि महिला को आगे बढ़ाने के लिए क्योंकि मैं जब जन्म लिया तो मेरे माँ भी एक महिला थी तो हम सब सभ, सबों ने जन्म लिया माँ के बदौलत तो सबसे मातृशक्ति को हम सबसे पहले प्रणाम करते हैं उसके बाद हम कोई भी आगे काम को आगे बढ़ाते हैं सार न और स्त्री आड़ इवड़ा इत्र कूड़े इकना स्त्रीगल को वेंडीट सार ప్రతేగమైతే సారే మనసుల్లో ల ఒక ప్రోత్సాహనం అది మీకు వెడితరిగాయనే కారణ శ్రీ శక్తియే సారత్రి వణంగనుం આજ મે દેશ મે બહુત જગહ ઘુમતા હું کافی స్టేట్ જાતા હું سب سے پہلے हमने अपना तिरंगा जो है अपना देश का झंडा है हमने पहले जम्मू कश्मीर में गाड़ के आया क्योंकि जम्मू कश्मीर में भारत सरकार ने पिछले पंद्रह साल पहले अपना ऑफिस बंद कर दिए थे तो हमने वहाँ जब प्रोग्राम करके आया वहाँ पे भी महिला शक्ति बहुत आगे निकल गए सर वाल संस्थान प्रोग्राम अगर आदि प्रोग्राम चाहते अवे जम्मू काश्मीरल पदंजु वर्ष तु शेष इन प्रोग्राम अवड़े फ्लैग् नमुक उयरता नमुक नम देसीय पताक नमुक उयरता स्वाधा अवड़े सां मुटी वालेडीस और मुझे लगता है केरल में शायद पलाकट नंबर वन पे होगा जहाँ की महिला उद्यमी सबसे आगे होगा और हम देश को बता पाएंगे कि हमारे केरल के ഡിസ്റ്റിക് മഹിള ഉദ്യമി സബസേ ഉപ്പർ ഉയ ഉദ്യമി ഓർ സമാജ്മെ ബാക്കി ജോ പേ വർഗീ ആകെ ബഡ്പ സൊസൈറ്റിയിലും സമൂഹത്തിലും പിന്നെ കേരളത്തിലെ ലേഡീസ് പാലക്കാടുകാരായിരിക്കണം ഒന്നാമതെത്തിയിരിക്കുന്നത് അപ്പം അതിൻ്റെ ആ ഒരു വിമൻ എംപവർമെൻറ്റ് ആ ഓന്ധ്രപ്രദേശം നമുക്ക് കാണിച്ചു തന്നെ കൊടുക്കണം मुझे लगता है कि नेक्स्ट हम जब पलाकाड आएंगे तब आप लोग एक अच्छा यूनिट बना के आगे बढ़ेंगे और हम आपको मदद करेंगे क्योंकि हम आपको मदद करने के लिए आए हैं हम कोई पॉलिटिशियन नहीं है कि आपसे वोट मांगने आए हैं हम आपको मदद करने आए क्योंकि भारत सरकार का बहुत सारे स्कीम्स है जो कि अभी प्रधानमंत्री जी आए थे केरल पे वो भी आके बोले कि हम जितने भी स्कीम हम एस सी और ओमेन एंट्रप्रेनोर्स के लिए हम लाए हैं वो अभी तक केरल में हो नहीं पाया है उसी स्कीम को हमको लागू करना है ताकि एस सी और महिला उद्यमी आगे बढ़ सके एस सी और महिला आंध्र प्रदेश में वेट वाले अगम स्कीम प्रोजेक्ट केन्द्र सरकार की प्रधानमंत्री प्रावश्यम वह अब आ स्कीम नि वेटायूम सागत उ सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे लगता है जैसे जेंसी मैडम बता रही थी कि पलाकार्ड में पहला हमारा प्रोग्राम होना है और उन्होंने पलाकार्ड का मुझे उदाहरण दिया कि पलाकाट के लोग बहुत प्यार करते हैं मतलब पलाकाट के लोग बहुत हेल्पफुल है बोले प्यार करते हैं तो मुझे लगता है सारे भगवान पलाकाट में ही है क्योंकि प्यार में ही भगवान बसते हैं तो हम जानते हैं तो पलाकाट ऊपर वाले हमें गिफ्ट दिए हैं कि पलाकाट से हम शुरुआती करेंगे और पलाकाट को देख के ही पूरा केरल डेवलप होना है സാറിനോട് ആദ്യമേ പ്രോഗ്രാം ചെയ്യുന്ന കാര്യം പറഞ്ഞപ്പോൾ പാലക്കാട് തന്നെ വെക്കണമെന്നാണ് പറഞ്ഞിരുന്നത് അതൊരു ഒരു എക്സാമ്പിൾ നമ്മൾ കൊടുത്തപ്പോൾ ആദ്യമത്തെ പ്രോഗ്രാം പാലക്കാട് അപ്പോൾ സാറോട് ഞാൻ പറഞ്ഞിരുന്നു പാലക്കാട് നമ്മൾ വരുമ്പോഴത്തേക്കും അവിടെയുള്ള മനുഷ്യരെല്ലാം ഭയങ്കര സ്നേഹമുള്ളവരാണ് ഭയങ്കര ഹെൽപ്പ്ഫുള്ളാണ് അപ്പോൾ നമ്മളുടെ ആദ്യത്തെ പ്രോഗ്രാം പാലക്കാട് നിന്ന് വരുമ്പോൾ ഈ കേരളത്തിൽ നിങ്ങളുടെ പിന്നെ എന്തൊരു വൈബായിരിക്കണം കേരളത്തിൽ മുഴുവൻ ഉണ്ടാകേണ്ടതെന്നാണ് सार बारे दादा है अपन प्रत्येक माइट और प्रत्येक माया अभिनंदन और आज आ, प्रोग्राम में आए हुए एन एस आई सी एम एस एम आई सिड बी के वी आई बी सभी अधिकारियों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सभी एंटरप्रेनर्स को बड़ा बड़ा स्कीम ना बताएं उनको छोटा स्कीम बताएं जबकि माइक्रो यूनिट जो वो चला रहे हैं या चलाने चाहते हैं माइक्रो यूनिट को कैसा आगे बढ़ाएंगे उसी स्कीम को आप डेलीवर्ट करें क्योंकि बड़ा स्कीम उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगा पहले हम छोटा से शुरुआत करेंगे ताकि छोटा से जाके हम आगे बढ़ सकें इवे वन एला गवर्नमेंट उद्योगस्म साग्रह निक वैलिए वलिए प्रोजक्ट चीज तक अब मुंबान्ल सहाय सबसे बड़ी बात है कि पलाकार्ड में आप जब यूनिट स्टार्ट करते हैं या फिर चलाते हैं तो आपको बहुत सारा प्रॉब्लम्स आता है सबसे बड़ा प्रॉब्लम्स आता है बैंकिंग फाइनेंस का होता है और सेकंड मेजर प्रॉब्लम होता है मार्केटिंग का जो कि दोनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम दिल्ली में बैठे रहते वहां से हम मॉनिटरिंग करते रहते हैं कि हमारे पास में जब कुछ प्रॉब्लम्स आता है तो हम चाहे एम एस एम ई के हो एम एस एम ई के डी सी के साथ हम लोग बैठे थे बैठते हैं एन एस आई सी के सी एम डी के साथ बैठते हैं तो बड़े बड़े अधिकारी वहाँ बैठे रहते हैं लेकिन आपको यहाँ कॉपरेशन मिल रहा है कि नहीं या सर्विस मिल रहा है कि नहीं वो हम तक पहुँचना चाहिए ताकि हम आपको मदद कर सकें നമ്മളൊരു പ്രൊജക്റ്റുമായിട്ട് നമ്മൾ ചെല്ലുമ്പോൾ നമുക്ക് ഗവൺമെൻറ്റിൻ്റെ ഭാഗത്തു നിന്നായാലും ബാങ്കിങ്ങിൻ്റെ ഭാഗത്തു നിന്നായാലും ഏതെങ്കിലും രീതിയിലുള്ള പ്രശ്നങ്ങളുണ്ടെങ്കിൽ അത് നമ്മൾ പിന്നെ സാറിനോട് പറയുകയാണെങ്കിൽ സാറ് ഡൽഹിയിലിരുന്നു കൊണ്ട് ഡൽഹിയുടെ എല്ലാവിധ ഹെഡ് ഓഫ് ദ ഡിപ്പാർട്ട്മെൻറ്റുമായിട്ടും സാറ് സംസാരിച്ച് അതിന് വേണ്ട കാര്യങ്ങൾ ചെയ്തു തരാം क्योंकि काफ़ी डिपार्टमेंट है जो अपना स्कीम आप लोगों को बताएंगे आप लोगों के फायदे के लिए और सबसे बड़ी बात मैं हमारे माननीय सांसद श्री नवर कुमार सारनिया जी को धन्यवाद दूंगा कि वो हमेशा मेरे साथ खड़े रहते हैं एक बड़े भाई के जैसे സാർ അധികം സമയമൊന്നും എടുക്കുന്നില്ല കാരണം നമ്മുടെ ഗവൺമെൻറ് ഓഫീഷ്യൽസ് ഇവിടെ സമയം അവർക്ക് കൊടുക്കേണ്ടതുണ്ട് അപ്പോൾ കൂട്ടത്തില് സാറ് നബാ സാറിന് പ്രത്യേകമായി ഒരു നന്ദി പറയുകയാണ് കാരണം എപ്പോഴും സാറിൻ്റെ കൂടെ ഓരോ പ്രോഗ്രാമിനും ഒരു മൂത്ത സഹോദരനെ പോലെ നിന്നുകൊണ്ട് സാറിനെ എല്ലാവിധ സഹായങ്ങളും ചെയ്യുന്നുണ്ട് ഓർ മേ പറ്റാന ചാഹുക ആസ് എ മെമ്പർ ഓഫ് പാർലമെൻറ്റ് ബഹു സാറെ ഹെ ഹമാരെ സാത്മേ മകർ नवकुमार कुमार सारनिया जिस क्षेत्र से आए हैं काफ़ी संघर्ष करके आए हैं तो वो दूसरों के दुख को समझ पाते हैं कि आप लोग ग्रास रूट में किस प्रकार का प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं इसीलिए उन उनको हम इसलिए लाते हैं कि आप भी इंस्पायर हो और उन, उनको देख के आप सीख पाए कि इतना संघर्ष करने के बाद मुकाम तक कैसा पहुंचा जाता है നമ്മൾ ഒത്തിരി ലോക്സഭാ മെമ്പേഴ്സിനെയൊക്കെ കണ്ടിട്ടുണ്ട് അല്ലെ മെമ്പർ ഓഫ് പാർലമെന്റിലൊക്കെ കണ്ടിട്ടുണ്ട് പക്ഷേ അതിൽ നിന്നൊക്കെ വ്യത്യസ്തമായിട്ട് നമ്മുടെ നബാ സാറ് നമ്മളിൽ ഒരാളെ പോലെയായി നമ്മളേത് രീതിയിലുള്ള ബുദ്ധിമുട്ടുകളാണ് ഏതൊക്കെ സംഘർഷങ്ങളിലൂടെയാണ് കടന്നു പോകുന്നതെന്ന് തീർച്ചയായിട്ടും മനസ്സിലാക്കാനുള്ള ഒരു സാന്നിധ്യം അദ്ദേഹം എപ്പോഴും കാണിക്കുന്നുണ്ട് അപ്പം നമ്മളിൽ ഒരാളായിട്ട് തന്നെ സാറ് ഇവിടെ ഇപ്പോൾ നമ്മളെക്കുറിച്ച് മനസ്സിലാക്കാൻ ഇവിടെ എത്തിയിരിക്കുന്നത് അതിന് സാറിനോട് വളരെയധികം നന്ദി അറിയിക്കുന്നു जबकि आपको पता होगा कि सरकार ने महिला को 33 परसेंट रिजर्वेशन दिया है लेकिन हमने चैम्बर ऑफ कॉमर्स में अब 50 परसेंट रिजर्वेशन महिलाओं को दिया कि महिला हमारे चैम्बर को चलाए सरकार चेम्बर ऑफ कोम सॉरी लेडीसून संभर कारे ना चेम्बर ऑफ कोमे अंपल अल जेन्डर ईक्वालिटी काग्रह क्योंकि अगर हम आपको अधिकार नहीं देंगे तो आपको लगेगा कि आ, ये बोलने वाली बात होती है मगर मैं आपको देना चाहता हूँ को चलाएं चेंबर में आप लोग का हिस्सेदारी ज़्यादा हो ताकि महिला उद्यमी को हम आगे बढ़ा सकें क्योंकि एक महिला दूसरा महिला का प्रॉब्लम को समझ पाएंगे इसलिए महिला का ज़्यादा से ज़्यादा योगदान होना जरूरी है और स्त्री के और स्त्री कूड़ा मनसा साधिक अद चेम्बर ऑफ कॉमेसिल कूड़ा अंप शतम स्त्री नियम वीर को स्त्री हेलपीन सहायक अद अंग और यूनिट कूड़ाईट क मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा इस कार्यक्रम के लिए जेंसी मैडम को मैं दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ और आप लोगों को मैं बहुत सारा प्यार बहुत सारा इज्जत देना चाहता हूँ और हमारे मंच पे उपस्थित अतिथियों साथ में मैं वो मैडम का नाम जानता हूँ मीनाक्षी मैडम हाँ मुझे याद है मीनाक्षी मैडम है और एक मैडम आने वाली थी पंचायत प्रेसिडेंट शायद नहीं आई नहीं नहीं तो मैं दोनों मैडम को पहचान तो मैं उन लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मीनाक्षी मैडम ने भी समय निकाल के इस प्रोग्राम में अपना योगदान दिया है और मंच पर उपस्थित सभी अतिथिगण एवं हमारे जितने भी वॉलेंटियर्स हैं हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अधिकारी हैं और आप माता बहनों को आप भाइयों को मैं बहुत बहुत प्यार भरा धन्यवाद दे के अपना इस को समाप्त करता हूँ नमस्कार सारे हृदय दिल एनिक नंदी पर ഈ പ്രോഗ്രാമിലേക്ക് ഇത്ര ഭംഗിയായിട്ട് വരാൻ സാധിച്ചാലും കൂടാതെ മീനാക്ഷി മാമിനെയും നമ്മുടെ പ്രസിഡൻ്റായിട്ട് വരാൻ സാധിക്കാതിരുന്ന ബിനിമോൾ മേഡത്തിനെയും പ്രത്യേകമായിട്ട് സാർ എടുത്തു പറയുന്നുണ്ട് അപ്പോൾ കൂടുതലായിട്ട് ഈ പ്രോഗ്രാം മുന്നോട്ട് വന്നിട്ട് എല്ലാവിധ വിജയാശംസകളും പകർന്നുകൊണ്ട് സാറ് പ്രസംഗം അവസാനിപ്പിച്ചിരിക്കുകയാണ്